सब्सक्राइब कीजिए अन्नू जेंट्स हेयर सैलून को और बेल आइकन को दबाइए ब्यूटी से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए। बढ़िया हो यार। सब में बहुत तेज पेन हो रहा, बहुत ज़्यादा मेरे पेट में बहुत तकलीफ हो रही है मुझे। और रिलीफ कर दे, एकदम मजा आनी चाहिए। पूरा बदन दुख रहा है मेरा बहुत ज़्यादा। हेलो गाइस, मेरा नाम है अकील और आप देख रहे हैं अन्नू जेंट्स हेयर सैलून। सो गाइस, आज के नए वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ हेड मसाज और थोड़ा बॉडी रिलैक्स करने के बारे में। आज की भागदौड़ वाली ज़िंदगी में जो दिमाग में टेंशन रहती है, थकावट, दर्द रहता है, उसको दूर करने के लिए मैं ये वीडियो बनाया है, आप ज़रूर देखें। तो गाइस, जो वीडियो की जो आवाज़ है थोड़ी साफ़ सुथरी नहीं आई है क्योंकि स्नो आ रहा था, उसमें काफ़ी ज़्यादा शोर शराबा, पंखे भी चल रहे थे और बराबर से भाई शॉप जो है उसके बराबर से रोड है, उसमें ट्रैफिक की भी आवाज़ आ रही है, गाड़ियाँ जो जा रही हैं, तो इसलिए वो आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है। इसीलिए मैं आपसे माफ़ी सॉरी बोलता हूँ इस चीज़ के लिए। साउंड में सही क्वालिटी नहीं दे पा रहा, इससे बॉडी एकदम रिलैक्स हो अच्छी तरीके से। चलो कपड़ा भी मारो। हमें घर पर पूरे मार के अपने आंखों में देख कर यूज करना हो। चारों तरफ जो है कंप्यूटर लाओ, दूर से बनाओ तो आपको कर लिया ना तो ये बताइए। मज़ा आ गया भाई, मज़ा आ गया। आनंद रिलीफ मिल रहा, बहुत रिलीफ मिल रहा है।
आनंद आ गया बहुत ज़्यादा, सारा थकान पूरा उतर गया। बहुत बढ़िया, शुक्रिया भाई। सर में दर्द हो रहा था बहुत ज़्यादा।